हेलो गाइस, आज हम बनाएंगे चिकन लॉलीपॉप विथ साउथ स्टाइल। यहाँ पे लॉलीपॉप ले लिया, इसमें नमक, जिंजर गार्लिक पेस्ट, हल्दी, लाल मिर्ची पाउडर, काली मिरी पाउडर और गरम मसाला पाउडर, हाफ नींबू, कर्ड, दही यानी राइस फ्लावर, एग एंड करी लीव्स। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है और ग्रीन चिली डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स करिए और मैरिनेट होने के लिए 10 मिनट छोड़ दीजिए। फिर इसको फ्राई कीजिए अच्छी तरीके से। फिर इसमें कड़ी पत्ता यानी करी लीव डालिए और ये हमारा साउथ स्टाइल चिकन लॉलीपॉप तैयार है। तो कैसी लगी रेसिपी ज़रूर बताइएगा कमेंट में लिख के। चलिए तब